हेलो दोस्तों, मैं आपका अभय और आज आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। और आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि जो रील पे कंटेंट क्रिएटर लोग जो फनी साउंड इफेक्ट लगाते हैं तो उसे कैसे लगाते हैं और कहाँ से डाउनलोड करते हैं। चलिए आइए मेरे स्क्रीन पे। जैसे कि मैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर आ चुका हूँ, तो मैं अब आपको प्रूफ दिखाना चाहता हूँ कि मैं जो फ़नी वीडियो इफ़ेक्ट डाउनलोड किया हूँ और मैं अपने वीडियो और रील पे इसे यूज़ कर किया हूँ। और जितने भी कॉमेडी वीडियो होते हैं सब इसी से यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ जो मैंने डाउनलोड किया हुआ है। तो मैं अपने डाउनलोड पे गया हूँ और ये देखिए। तो ये सब है जो मैंने डाउनलोड किया हुआ है। अब आपको मैं दिखा देता हूँ कि ये कहाँ से डाउनलोड होते हैं। तो मैं सबसे पहले आ जाता हूँ गूगल पे, इसे सर्च करते हैं। माई इंस्टेंस आप सर्च कर सकते हैं, माई इंस्टेंस। तो ये मैंने सर्च किया। अब ये जो फर्स्ट लिंक है इसी ही ओपन करना है। तो मैंने ओपन कर दिया और सबसे पहले ये जो है मैं इसे आपको चला के दिखा देता हूँ कि कैसे चलता है। ये देखिए ये आप सुन रहे होंगे। और अब जो इसे डाउनलोड करते हैं तो मैं बताता हूँ कैसे डाउनलोड किया जाता है। तो सबसे पहले मैं ये एनीमे वाव वाला डाउनलोड करके आपको दिखा रहा हूँ। तो इसे डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आप शेयर पे क्लिक कीजिए। तो ये आप शेयर पे क्लिक किया। अब इसके बाद आपके पास कुछ भी हो सकता है, जैसे कि फाइल बाय गूगल डाउनलोड हो गया या माई ड्राइव हो गया। तो ये आप इसे किसी में डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैंने सीधा सीधा मैं फाइल्स बाय गूगल डाउनलोड पे किए रहता हूँ। तो ये देखिए मेरा डाउनलोड हो गया, ये देखिए। और अब इसे आप अगर डाउनलोड भी करते हैं तो अगर आप इसे डाउनलोड भी करते हैं तो इससे कॉपीराइट का क्लेम भी नहीं आएगा। तो ये सभी लोग इसे डाउनलोड करते हैं, तो आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं और अपने वीडियो पे यूज। अगर आपको वीडियो ये अच्छा लगा हो तो हमें सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए ताकि मैं आपको आगे और भी इंफॉर्मेटिव वीडियो डालता रहूँ यूट्यूब पे।